सो द फर्स्ट इज बेटे एल एल्कीन. द एल्कीन गिवन टू यू इज CH3 CH डबल बॉन्ड CH2 is treated with B2H6. They are saying is treated with B2H6 means this in presence of H2O2. So what will be the final product? See, without the option written, it is anti-Marconic addition of, yes, it is propanol. Rest Saksham, you are very much right. The answer will be propanol. This is hydration only, that is hydroboration oxidation, which follows anti-Marconic off rule. Theek? Choose the correct one. Correct X and Y. So I am not giving you the options. There you have to complete the reaction. You are given with cyclohexanone derivative. And now complete this reaction. Yes, what is the X? They are asking you what is the X. This is one MCQ only. In this particular MCQ, they are asking you here what is Y. So they are asking both X and Y to you without option. Try to give the answer. Judge your knowledge. Ki kya answer aa raha hai aapka. Dekho bete, sodium borohydride ek reducing agent hai. अच्छा यहाँ पे एक ऑक्सीजन भी आएगी. इट इज एस्टर लिंकेज गिवन. ठीक है, इट इज अ रिड्यूसिंग एजेंट. सो इट रिड्यूस एल्डिहाइड और कीटोन्स इनटू अल्कोहल्स. ठीक है, सोडियम बोरोहाइड्रेट लिखा आ जाए या लिथियम एल्युमिनियम हाइड्रेट आ जाए, ये सब रिड्यूसिंग एजेंट है. ये एल्डिहाइड कीटोन्स या आपको इवन एसिड्स भी गिवन हो उनको रिड्यूस कर देगा. किसमें? अल्कोहल में. ठीक है बेटे, ये सारे रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं. लिथियम एल्युमिनियम हाइड्रेट सोडियम बोरोहाइड्राइड, दे आर पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट. दे विल रिड्यूस एनी एल्डिहाइड कीटोन और इवन एसिड इनटू अल्कोहल. तो रिमेंबर, अगर कुछ भी ऐसा आ जाए तो यू विल कन्वर्ट द ग्रुप दैट इज योर ketonic group into the alcoholic one. So here you have this ketonic group, here you have this aldehyde group, you will convert into the alcohol and thus your X will be, baki waise hi rahega yahan pe OH jo bhi hai yahan pe rahega aur ye bhi baki chain waise hi rahegi aur yahan pe kya aa jayega CH2OH. theek hai bete, कोई भी आपको रिड्यूसिंग एजेंट, इट विल रिड्यूस नॉट ओनली योर एल्डिहाइड कीटोन, इवन सोडियम बोरोहाइड्राइड, इवन एसिड. एंड टू रिड्यूस एसिड इनटू अल्कोहल वी प्रेफर मोर दैट इज लिथियम एल्युमिनियम हाइड्रेट विच इज मोर स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट देन सोडियम बोरोहाइड्राइड. ठीक है बेटे, अगर आपको किसी एसिड को अल्कोहल में कन्वर्ट करना आ जाए तो आप प्रेफरेंस दोगे लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड को. यू विल गिव द प्रेफरेंस टू लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड. ओके,
So taking an example, 1 mole of ethyl acetate we are saying you have 1 mole of this is ethyl mingo naming nahi aati this is acetate theek hai this is ethyl acetate ethyl come from alcohol this is ester and acetate come from acid group that is acetic acid on treatment with excess of lithium aluminium hydride in dry ether and subsequent acidification means aapne h plus diya ions diye ya hum likh sakte hain hydronium ions diye तो आपका क्या प्रोडक्ट होना चाहिए देखो लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है अब अगर ध्यान से देखो बेटे दिस कम फ्रॉम वन एसिडिक एसिड वन इज इथेनॉल जब इसमें से वाटर रिमूव होता है तो आपका एस्टर बनता है ठीक है बेटे so it come from an acid and alcohol ab jo jis alcohol se aaya wo to hume milega hi milega aur acid bhi alcohol mein change ho jayega to acid kitne carbon ka hai this is of 2 carbon aur alcohol bhi yahi hai so i can write 2 moles of ch2 5 oh or either 1 mole of this 1 mole of this okay Next is tertiary butyl alcohol can be prepared by the reaction of agar maine tertiary butyl alcohol if I have to synthesize so before synthesizing we should know what is tertiary butyl alcohol so this is tertiary butyl alcohol you have to synthesize and they are asking you from where you can synthesize the a option they are giving you the acetaldehyde this is acetaldehyde this is ethanol plus ethyl magnesium bromide second option is acetone आपको नेम्स लिखे मिलेंगे बेटे नो स्ट्रक्चर मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड सी इज फॉर्मेल्डिहाइड प्लस मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड सॉरी प्रोपाइल मैग्नीशियम आयोडाइड so d is given butanon plus here it is given methyl magnesium iodide hurry up agar aapko structure batao bete you can do this kind of question very fast अच्छा ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें एल्डिहाइड या कीटोन से यू आर गेटिंग एल्कोहल्स ठीक है अभी या तो आप करके देखो एग्जाम में कि हमें ये एल्कोहल लेके आना है टर्शियरी ब्यूटाइल एल्कोहल तो हम कैसे लेके आएंगे ठीक है या हमें ये पता होना चाहिए बेटे इफ यू हैव फॉर्मेल्डिहाइड ओनली फॉर्मेल्डिहाइड देन यू आर गेटिंग प्राइमरी एल्कोहल If you have that is कोई भी aldehyde then you will get secondary alcohol and if you have ketone then only you can get tertiary alcohol. अब ये देखो A और C option में दोनों aldehyde है
इसमें आपको टर्शियरी अल्कोहल तो मिल ही नहीं सकता, ठीक है, बिकॉज टर्शियरी अल्कोहल लेने के लिए हमें कीटोन चाहिए। तो रह गया हमारे पास बी और सी ऑप्शन। हमें अल्कोहल चाहिए बेटे फोर कार्बन एटम्स का। अब यहाँ पे फोर ऑलरेडी, अगर फिफ्थ वाला आ जाएगा तो इट विल बी फाइव, तो ये है थ्री, और ये फोर्थ वाला आएगा तो फोर कार्बन एटम होंगे, तो ऑप्शन आपका बी है। और ये रिएक्शन होती कैसे है, सी एच थ्री सी डबल बॉन्ड सी एच थ्री प्लस सी एच थ्री एम जी आई, ये कार्बन एटम पे अटैक करता है, ये बॉन्ड आगे जाएगा, तो यू विल गेट सी एच थ्री सी एच थ्री सी एच थ्री ओ एम जी आई, ठीक। देन एच प्लस दे के हाइड्रोलिसिस होगी, यहाँ से बॉन्ड टूटेगा, यहाँ पे हमें H मिल जाएगा वाटर का और यहाँ पे हमें OH मिल जाएगा, तो ये हमारा टर्शियरी अल्कोहल दैट इज टर्शियरी ब्यूटाइल अल्कोहल रेडी हो गया। ऑलवेज रिमेम्बर विद इग्नॉल्ड रिएजेंट नंबर ऑफ कार्बन एटम इंक्रीजेस, ओनली द फॉर्मेल्डिहाइड विल गिव यू प्राइमरी अल्कोहल, एनी अदर एल्डिहाइड विल गिव यू सेकेंडरी अल्कोहल, एंड टू ऑब्टेन टर्शियरी अल्कोहल यू नीड अ कीटोन। The compound obtained by the reaction of aliphatic amine is मुझे क्वेश्चन ही अधूरा लग रहा है, ये होना चाहिए द कंपाउंड ऑब्टेन्ड बाय द रिएक्शन ऑफ नाइट्रस एसिड ऑन एलिफेटिक प्राइमरी अमीन इज, ठीक है। The question is the compound obtained by the reaction of ये आपकी primary amine है and if you react with nitrous acid what will be the compound? So compound with the will be the alcohol one बेटे, how it reacts, अगर मैं इसको ओपन दिखा दूं it will react like ये R OH के साथ चला जाएगा, ये नाइट्रोजन नाइट्रोजन के साथ चली जाएगी और ये वाटर बन जाएगा। नेक्स्ट इज लॉन्ग टाइम नाइट्रेशन ऑफ फिनॉल विद अ मिक्सचर ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड एंड कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड गिव लॉन्ग टाइम नाइट्रेशन ऑफ, यू हैव दिस फिनॉल एंड यू आर डूइंग नाइट्रेशन विद कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 and concentrated sulfuric acid and they are asking you the product. This is a direct reaction. Hurry up. Hurry up. What will be the product? हरिया बेटे, दिस इज सो सिंपल वन, सो व्हाट विल बी द प्रोडक्ट? हियर यू विल बी गेटिंग पिक्रिक एसिड,
ऑर्थो पैरा पोजिशन विल बी ऑक्यूपाइड. नेक्स्ट वन फिनाइल इथेनॉल, वन फिनाइल इथेनॉल कैन बी प्रिपेयर्ड बाय द रिएक्शन ऑफ बेंजाल्डिहाइड विद. If you want to prepare one phenyl ethanol, you will react benzaldehyde with what? The options are: you will react with methyl bromide. The options are: you will react with methyl bromide. B. You will react with ethyl iodide and magnesium. You will react with methyl iodide plus magnesium, and you will react with methyl bromide plus aluminium bromide. Yes, one phenyl ethanol you have to prepare. Hurry up, your time starts now. Now you will give the answer yourself. See बेटे, you have to prepare end product. I will write one phenyl ethanol. So this is phenyl now, and this is ethanol. This is known as ethanol. OH यहाँ पे one phenyl. ठीक है, ये फिनाइल है जिसके साथ फंक्शनल ग्रुप अटैच है, वो मेन चेन बन जाती है, तब इसको बेंजीन नहीं बोलते, आप फिनाइल बोलते हो. और यहाँ पे एक कार्बन है यहाँ पे, तो अब नंबरिंग यहाँ से स्टार्ट करोगे क्योंकि फंक्शनल ग्रुप इस कार्बन पे अटैच है. तो ये बन जाएगा वन फिनाइल. ये वन पोजिशन पे क्या लगी हुई है, फिनाइल, और ये है इथेनॉल. तो इसका मतलब आपके पास ऑलरेडी वन कार्बन एटम है एंड यू नीड वन मोर हियर. तो वन कार्बन एटम हमें यहां नजर आ रही है, आ तो यहाँ पे भी रही है, आ यहाँ पे भी रही है. और ये बेटे बन जाएगा गिग्नार्ड रिएजेंट. तो ये गिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन है. इन द प्रेजेंस ऑफ गिग्नार्ड रिएजेंट एंड फर्दर हाइड्रोलिसिस, क्या होता है, ये यहाँ पे आके अटैक करेगा, ये ऊपर जाएगा, ये MgI यहाँ पे लग जाएगा. तो यू विल गेट द प्रोडक्ट आफ्टर हाइड्रोलिसिस, वन फिनाइल इथेनॉल. ओके, so next is identify A, B and C. Identify A, B and C.
your reaction with this, given with this. So this is A, they are saying this is B and this is C. Now option A, the A is according to them should be this and B should be this. And C should be this. In the B option, A is this. In the C option, yes, pretty, hurry up. Your time start now. Hurry up, try to do. If you're not able to do, then I will give the answer. सी बेटे हिंट में देती हूँ, गिगनाल्ड रिएजेंट के साथ एल्डिहाइड या कीटोन रिएक्ट करोगे आप. विद गिगनाल्ड रिएजेंट यू विल रिएक्ट एल्डिहाइड और कीटोन. हरी अप, नथिंग अबाउट इट. सी बेटे अब एल्डिहाइड या कीटोन इन दोनों ऑप्शंस में है. इन ऑप्शन बी यू कैन सी देयर इज एन एसिड. इन ऑप्शन सी देयर इज एन सॉल्ट ऑफ एसिड. तो ऑप्शन बी सी नहीं होंगे. अब आ जाओ एडी पे. एडी पे देखो थ्री कार्बन एटम है यहाँ पे. थ्री ये हो गया और फोर्थ वन ये हो गया. यस, क्योंकि एक इग्नाल्ड रिएजेंट आने से एक कार्बन एटम बढ़ेगा. ठीक है, और हमारे पास कीटोन है एंड वी आर गेटिंग टर्शियरी अल्कोहल हियर. ठीक है, इधर थ्री कार्बन एटम है, यहाँ पे फोर हो गए और यहाँ पे फिर से थ्री हो गए. तो ये भी ऑप्शन निगलेक्ट है. योर आंसर विल बी ए. ये भी हमने पीछे ये वाला ये सेम किया. ये देखो
This is the same you have done. We have taken ketone, a methyl magnesium iodide की जगह पे methyl magnesium bromide given है, that's it. Halogen का change है, बिल्कुल same reaction अभी लिखी है आपने. Iodoform test is given by first is ethanol. Second is ethanol. Third is pentane. Two on. Not given by होना चाहिए यहाँ पे. Not given by. Pentane, three on, not given by, बताओ बेटा. Iodoform test will not be given by the. Hurry up. Iodoform test will not be given by. सी बेटे आइडोफॉर्म टेस्ट उनसे दिया जाता है जिस कार्बन के साथ फंक्शनल ग्रुप अटैच है उसके साथ वाली कार्बन के पास थ्री हाइड्रोजन होना जरूरी है. देयर शुड बी थ्री हाइड्रोजन कार्बन अटैच टू दैट कार्बन विच है फंक्शनल ग्रुप. रिमेम्बर, तो ये भी आइडोफॉर्म टेस्ट देगा. आइडोफॉर्म टेस्ट में आप NaOI दैट इज NaOH प्लस आयोडीन से आप रिएक्ट करते हो तो ये वाला जो ग्रुप है ये जो साथ लगा होता है इट विल चेंज इनटू आइडोफॉर्म और ये जो बाकी ग्रुप है इट विल कन्वर्ट इनटू एसिड. सो इट इज वन कार्बन एसिड, दिस इज फॉर्मिक एसिड और क्योंकि ये रिएक्शन बेस की प्रेजेंस में है दैट इज वाई आपको सॉल्ट मिल जाता है. एसिड की एसिड नहीं मिलता, यू विल गेट एन सॉल्ट. ठीक, अब इसको देखो ध्यान से, इसके भी फंक्शनल ग्रुप की साथ वाली कार्बन के पास तीन हाइड्रोजन है तो ये भी आइडोफॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी और ये क्या बन जाएगा अगेन सेम, इसका प्रोडक्ट और इसका प्रोडक्ट सेम होगा. टॉकिंग अबाउट दिस अगेन बेटे, दिस फंक्शनल ग्रुप हैज CH3. ठीक, दिस फंक्शनल ग्रुप हैज CH3, तो दिस CH3 विल फॉर्म आइडोफॉर्म एंड दिस विल फॉर्म थ्री कार्बन एसिड विच विल इवेंचुअली चेंज इनटू एन सॉल्ट. ओके, जो सॉल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा अगेन क्योंकि आपका जो मीडियम है रिएक्शन मीडियम इट इज बेसिक इन नेचर. तो कौन रिएक्शन नहीं देगा, ये नहीं देगा क्योंकि इसके पास ये जो ग्रुप है इसके जो आसपास कार्बन लगे हैं उनके पास तीन हाइड्रोजन नहीं है. एंड यू विल से दैट वी हैव नॉट डन एल्डिहाइड कीटोन, हाउ कम आइडोफॉर्म टेस्ट कैन कम, बट इट कैन कम बिकॉज आइडोफॉर्म इज गिवन बाय अल्कोहल एल्डिहाइड और कीटोन. इन द आइडोफॉर्म टेस्ट अल्कोहल फर्स्ट चेंजेस इनटू एल्डिहाइड और कीटोन एंड देन इट विल बी रिएक्टेड विद दिस आइडोफॉर्म फॉर्मिंग एन आइडोफॉर्म. ठीक है, ये रिएक्शन में बनता ही बनता है, दैट इज व्हाई इट कैन कम.
Now, some of the question related to physical properties. Listen to me carefully. Which of the following is not an characteristics of alcohol? They are lighter than water. Is alcohol are lighter than water? Are alcohols are lighter than water? You should know this. Now, next is their boiling point rise fairly uniformly with rising molecular weight. You will increase the molecular weight. There is rise in boiling point. Lower member are insoluble in water and organic solvent, but the solubility regularly increase with molecular mass. कहते जी लोअर मेंबर्स हैं वो वाटर में सॉलेबल नहीं है. इज इट क्या मिथेनॉल इथेनॉल वाटर में सॉलेबल नहीं है, ये आपको पता होना चाहिए. नेक्स्ट इज लोअर मेंबर हैव अ प्लेजेंट स्मेल एंड बर्निंग टेस्ट. क्योंकि प्लेजेंट स्मेल है एंड दे हैव बर्निंग टेस्ट टू. हायर मेंबर इसी में ही आ जाता है बेटे. हायर मेंबर्स आर कलरलेस and tasteless. ठीक देखो बेटे, they are lighter than water, it is very much true. Their boiling point rise fairly uniformly with rising molecular weight, it is very much true again. Lower member are insoluble in water, हमने तो कभी नहीं देखा कि ethanol water में ना घुले. It will dissolve. So this point is very much wrong. Okay. So next is unlike phenol, listen to me carefully. Unlike phenol, 2,4-dinitrophenol, 2,4-nitrophenol के ऊपर दो NO2 लगा दिए आपने, एक second position पे एक fourth position में, is soluble in sodium carbonate in water. Sodium carbonate एक weak base है और sodium carbonate में ये soluble है, means they are reacting in them. ठीक है, तो इसकी रीजन विदाउट ऑप्शन आई वांट टू गिव यू कि दो एनओ टू ग्रुप आने की वजह से ये ज्यादा एसिडिक हो जाएगा. इफ इट विल बिकम मोर एसिडिक इट विल सॉल्युबलाइज्ड. ओके, दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन विल कम इन द एग्जाम्स.